ये एयर होस्टेस प्लेन में बैठी महिला को कंप्यूटर बंद करने को कहती है, लेकिन वो महिला कहती है तुम्हें अपने नाक में उंगली डालना चाहिए। तभी एयर होस्टेस के नाक से खून बाहर आने लगता है और वो महिला कहती है मुझे शैंपेन ड्रिंक चाहिए। एयर होस्टेस अपना नाक बंद करके होस्ट के पास जाती है और कहती है उस महिला को एक शैंपेन ड्रिंक दे दो। ड्रिंक करने के बाद महिला देखती है कि ग्लास में कुछ गिरा हुआ है, वो उसका दांत होता है और थोड़ी ही देर में लड़की का दांत बाहर आ जाता है। फिर अपने हाथ से दूसरे हाथ पर फेरती है तो उसकी चमड़ी भी खिसक जाती है। वो महिला भयानक रूप से घबराने लगती है और धीरे धीरे उसका शरीर मिटने लगता है जैसे हवा में उड़ रहा हो। वो जल्दी से टॉयलेट की तरफ भागती है और उससे दरवाजा भी लॉक नहीं हो पाता क्योंकि उसकी उंगलियां भी मिट चुकी थी। किसी भी तरह वो दरवाजा बंद करती है लेकिन उसका चेहरा पिघलने लगता है। ये महिला एक दवा निकालती है और जल्दी जल्दी खाने लगती है जिससे उसका चेहरा तो ठीक हो जाता है, लेकिन वो महिला पूरी तरह से हवा में गायब हो जाती है।